देखे दोस्तों, ये वाशरूम की सेवरेज हो या कोई भी निकासी हो, ये 45 डिग्री में अगर वाई में होगी तो ये कभी नहीं बंद होगी। ये देख सकते हैं आप। अगर हम यहाँ पर सीधी टी लगा देते 90 डिग्री वाली तो वो बंद हो सकती है। ये 45 डिग्री में सारी सेवरेज है, इसीलिए यहाँ पर बंद होने के कोई चांस नहीं है। ये आप देख सकते हैं। ऐसे ही अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।